हर नई मोटरसाइकिल स्पेक्स शीट पे और शोरूम से निकलते हुए बहुत अच्छी लगती है, लेकिन उसकी असल खूबसूरती का पता उस वक्त चलता है कि जब आप उसको पहाड़ों में लेके जाते हैं। और क्योंकि ये एडवेंचर बाइक्स जो हैं बने ही पहाड़ों पे और ऑफ रोडिंग के लिए होते हैं, तो जब तक आप पहाड़ों पे लेके नहीं जाएं तब तक आपको इनके बारे में पता नहीं चलता। तो लिफान KPT की पहला ऑयल चेंज 300 किलोमीटर के बाद करवाने के बाद मैंने फ़ैसला किया कि इसको मैं पहाड़ों पे लेके जाऊंगा, और मोटल का ऑयल यूज़ किया मैंने। OW मोटर से इसकी सर्विस कराई और पहाड़ों की तरफ निकल गया। तो पहले चंद किलोमीटर जो कि सफ़र था इस्लामाबाद से लेकर एबटाबाद तक, वो बहुत स्मूथ गुज़रा। कुछ ऐसा वैसा महसूस नहीं हुआ। मौसम भी अच्छा था और मोटरसाइकिल भी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था। लेकिन एबटाबाद से जब रफ़ रोड स्टार्ट हुई तो बालाकोट तक इसकी सस्पेंशन ने इतना ज़्यादा तंग किया कि ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल हो गया सफ़र जारी रखना। लेकिन कुछ देसी जुगाड़ यूज़ किए और इसका हमने बाइक की ट्यूब्स वगैरह यूज़ करके सफ़र जारी रखा। लेकिन जैसे ही बटाकुंडी क्रॉस किया रीफ्यूलिंग के बाद, तो मोटरसाइकिल ने मिस फायर करना शुरू कर दिया। और मिस फायर की वजह से हज़ार किस्म के खदशात जहन में आए कि शायद फ्यूल की क्वालिटी का मसला है, या इंजेक्शन सिस्टम का मसला है, या ऊंचाई का मसला है, या फ्यूल पम्प का मसला है, या मे बी इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई इशू है। लेकिन कोई जवाब मैं नज़र नहीं आया और सफ़र कंटिन्यू किया। बाबूसर क्रॉस करने के बाद बाइक का इंजन मिस फायर कर रहा था। 60 किलोमीटर से जैसी स्पीड ऊपर जाती थी तो इंजन मिस फायर करना शुरू कर देता था, और 60 से नीचे स्पीड पे बिल्कुल ठीक चल रहा था। और ये चीज़ चलती रही बाबूसर से, बटाकुंडी से स्टार्ट होके अराउंड जगलोट तक। और जगलोट तक बाइक का फ्यूल भी ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला था। तो मैंने फ़ैसला किया कि जैसे ही मैं पहुंचूंगा गिलगित तो रीफ्यूल कराऊंगा, हाई ऑक्टेन फ्यूल डलवाऊंगा, और हो सकता है कि उससे परफॉर्मेंस बेहतर हो जाए। और शाम को जब बाइक का इंजन मिस फायर कर रहा था तो उस दौरान जो है इसकी TCS की लाइट जो है वो भी ऑन बार बार हो रही थी, जो कि मुझे ऐसे लग रहा था कि क्योंकि बाइक का इंजन मिस फायर कर रहा है उसकी वजह से शायद टायर स्किड हो रहे हैं, और उसकी वजह से TCS की लाइट ऑन हो रही है और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम एज़ पर डिज़ाइन जो है वो किक इन हो रहा है। लेकिन इट वाज अदर वे अराउंड, क्योंकि जगलोर से जब मैंने इसके पिछले टायर की हवा चेक कराई तो पिछले टायर में हवा काफ़ी कम थी। इट वाज अराउंड 25 पाउंड्स, और वी आर 2 पीपल राइडिंग ऑन दिस बाइक, जो कि उसके हिसाब से बहुत कम थी। तो वहाँ पे जब हवा फुल करवाई तो उसके बाद मुझे 60 किलोमीटर पे वो जो इंजन मिस फायर करने वाला इशू था वो उसके बाद आता हुआ नज़र नहीं आया। लेकिन मुझे लगा कि शायद ऊंचाई कम हो गई है, या फिर शाम का मौसम है तो इंजन ठंडा हो गया है तो इसकी वजह से ये इशू आना बंद हो गया है। मैंने कहा चल लो कल दोबारा इस चीज़ को चेक करेंगे, और इस दौरान मैंने गिलगित से हाई ऑक्टेन के साथ फ्यूल टैंक फुल करवा लिया। नेक्स्ट डे जब मैंने गिलगित से हुंज़ा का सफ़र स्टार्ट किया तो उम्मीद तो ये थी कि ये इशू जो है कल की दिन में ख़त्म हो चुका है, और अगर फ्यूल का इशू था भी तो मैंने क्योंकि टैंक फुल करवा लिया तो दोबारा ये इशू नहीं आएगा। लेकिन जैसे ही मैं गिलगित से निकला हुंज़ा के लिए तो दोबारा एग्जैक्टली वही इंजन मिस फायर करने वाला इशू आना शुरू हो गया। और मैंने जस्ट फॉर द सेक ऑफ सेटिस्फेक्शन मैंने कहा चलो टायर की हवा चेक करवा लेते हैं, और टायर की हवा इस बार भी बहुत कम थी और इट वाज़ अराउंड 10 पाउंड्स। और जब मैंने हवा फुल कराई और उसके फ़ौरन बाद दोबारा बाइक चलाना शुरू किया तो इसको एक्सेलरेट किया, अराउंड 70-80 भी लेके गया, तो वो मिस फायर करने वाला इशू ख़त्म हो गया। इट वाज़ वेरी सरप्राइजिंग, क्योंकि मैं नहीं एक्सपेक्ट कर रहा था कि टायर के प्रेशर का इंजन मिस फायर करने के साथ कोई ताल्लुक़ हो सकता है, और कोई भी इस चीज़ पे बिलीव नहीं कर सकता कि टायर का प्रेशर कम होने से इंजन को क्या ही होगा। लेकिन मुझे ऐसे फ़ील हुआ, और जो कि शायद अभी भी एक कंफर्म भी है क्योंकि मेरा इशू इसी चीज़ से सॉल्व हुआ है। तो हुआ कुछ ऐसे कि जब टायर का प्रेशर बहुत कम था और हम 2 लोग राइड कर रहे थे, पिछला टायर स्किड हो रहा था, और पिछला जब टायर स्किड हो रहा था तो TCS की लाइट ऑन होती थी, और जो इसका ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम था वो किक इन होता था। और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम जो है वो बाइक को स्टेबल करने के लिए इंजन को थ्रोटल करके उसकी स्पीड कम करने की कोशिश करता था। और ये पहले तो मुझे शक था, लेकिन मैं अभी फर्स्ट जगलोट से जब मैंने टायर का प्रेशर फुल कराया और उसके बाद वो इशू ख़त्म हो गया,
हाई ऑक्टेन डलवाने के बाद नेक्स्ट डे सफ़र स्टार्ट किया और टायर का प्रेशर अगेन कम हुआ, तो दोबारा वही इशू दोबारा से स्टार्ट हो गया। और जैसे ही मैंने टायर का प्रेशर ठीक करवाया, एग्जैक्टली उसके फ़ौरन बाद पहला जो मेरा स्टार्टिंग में मैंने पहले 2 मिनट के अंदर दोबारा इसको एक्सलरेट किया, तो ये दोबारा से बिल्कुल ठीक हो गया। तो इसका मतलब ये है कि ये एग्जैक्टली टायर के प्रेशर का इशू था और ये इसके ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम की वजह से इशू आ रहा था, और एक्चुअल जो कल्प्रेट था वो टायर का प्रेशर था, उसकी वजह से ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम किक इन हो रहा था और ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम जो है वो बाइक के इंजन को मिस फायर करवा रहा था। तो ये है फ़ाइनल रिव्यू ऑफ लिफॉन KPT और इसका जो इंजन मिस फायरिंग का इशू है और इसका सलूशन भी।